देखिए मेरे घर आ गया नया डॉगी। धनतेरस के दिन आया था पर वीडियो डालना मैं भूल गया था। बना उसी दिन दिया था तो वो डिलीट कर दी थी मम्मी। नया बनाना पड़ रही है। देखिए जर्मन शेफर्ड डबल कोट है, फीमेल। खुशी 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 खुशी। ये देखिए ये इसके बाल इतने लंबे, देखिए स्किन से टच है एकदम बाल। ऐसे ऊपर करेंगे तो दिखते। ये देखिए ये देखिए। और इसको कोई खिलाए ये इसका घर बना रखा है और ये इसका खाना रखा है।